हेलो एवरीवन। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे नए नए सॉल्यूशंस लेकर आते हैं होम अप्लायंसेस के। तो ये जो है अभी मशीन, इसमें कस्टमर का कहना था कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेट होती है और इतनी वाइब्रेट होती है कि जगह से भाग जाती है, उस पर का कपड़ा वगैरह सब गिर जाता है। ये इतना होता है। अभी हमने फिर मैंने कोई सोल्यूशन बड़ा नहीं किया। नॉर्मली मैंने उसको स्टैंड हटा दिया और उसके स्टैंड को हटा के फिर मैंने चला के देखा। तो गाइज़ अभी आप देख सकते हो कि बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं है। मशीन फुल स्पीड में चल रही है, वाइब्रेशन कुछ भी नहीं है। सिर्फ जो प्रॉब्लम था वो स्टैंड का था। स्टैंड से हमने उतार लिया है तो मशीन का पूरा वाइब्रेशन निकल गया है। इनका कहना है कि हमने कंपनी में बताए थे, उन्होंने आके सस्पेंशन बदले, फिर भी सॉल्व नहीं हुआ था। गाइज़ आप देख सकते हो, सिर्फ स्टैंड से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो सब्सक्राइब नहीं किए होगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको ऐसे सोल्यूशन मिलते रहें। थैंक यू।